ऐसा हो सकता है कि आप घर बैठे ही अपनी बेबी को फील कर पाए, अपनी बेबी की हार्ट बीट सुन पाए। सिंपली आप डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर आपको आपकी बेबी की हार्ट बीट सुनाता है, लेकिन आज के टाइम पे आप घर बैठे ही अपनी बेबी को फील कर सकते हो, अपनी बेबी की हार्ट बीट सुन सकते हो, जिसे बोलते हैं फीटल डॉपलर। ये एक ऐसी डिवाइस है जो कि आपके अल्ट्रासाउंड टेक्निक पर बेस्ड होती है। सिंपली आप इसे घर पे यूज कर सकते हो। एक जेल आता है, जो जेल को अपने बैली के ऊपर लगाना है और इस डिवाइस को अप्लाई करना है। सिंपली आपको हार्ट बीट सुनाई देनी स्टार्ट हो जाएगी। ये सिंपल डिवाइस होती है जो कि आपको तीसरे चौथे महीने में स्टार्ट करनी है। आपको समय से पहले इसका यूज नहीं करना है। सिंपल डिवाइस आप यूज कर सकते हो और सिंपली अपने बेबी के साथ कनेक्ट हो सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।